तो दीपिका पूरी देखो, बहुत गजब सुनो ना, कर रहे हो भाई। तुम दोनों ने कभी जादू देखा है सामने सामने? चलो भाई देखो अब मैं क्या करता हूँ। मैं दिखाता हूँ। ये क्या है? अब उंगली आगे करो अपने। जादू दिखाएगा भाई साहब। और ये आपको बोलना पड़ेगा। बोलो इंगली, बिंगली, टिंगली। हाँ, और ये फंसा दिया ना। अब तुम्हें एक चीज बताना पड़ेगा सबसे पहले। तो ये बताओ, कुत्ते कैसे चिल्लाते हैं? कैसे? और बिल्ली कैसे चिल्लाती है? और बकरी कैसे चिल्लाती है? अब ये बताओ, शादी के बाद तुम कैसे चिल्लाओगे? कैसा लगा जादू? जादू कैसा लगा?